Wow, Mama, this kara can be taken by me also. Yes, kids can also take this in a small amount. हेलो एंड नमस्ते। कैसे हैं आप लोग? वेलकम बैक टू द नेक्स्ट वीडियो ऑफ चाइल्ड एंड सेल्फ केयर। वी ऑल आर अवेयर ऑफ द करेंट सिचुएशन द होल वर्ल्ड इज फेसिंग, बट अगर सब हम मिलकर अफोर्ड करें तो इस क्रूशियल सिचुएशन से अपन जल्दी बाहर आ जाएंगे। इसीलिए मैं आज बताने वाली हूँ एक बहुत ही अच्छा इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा जिसे हम तो रोज़ पीते हैं। इम्यूनिटी बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है किसी भी डिजीज़ से फाइट करने में। एंड अगर इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग है तो हम इजीली कोल्ड, कफ, वायरल फीवर्स एंड इवन फ्रॉम वायरस से फाइट कर सकते हैं। हमारे घर पे तो ये काढ़ा रोज़ बनता है। मॉर्निंग में उठते ही सबसे पहला काम होता है काढ़ा बनाने। जब पता चला ना कि वी कैन इजीली फाइट फ्रॉम दिस पैंडेमिक इफ आवर इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग, इतनी शांति मिली ना कि चलो मी एंड माई फैमिली इज कम्प्लीटली सेफ फ्रॉम दिस डिजीज। But being a responsible citizen of India, it's my duty to share this recipe with everyone ताकि सब कोई मिलके इस पैंडेमिक से फाइट कर सकें। So, without wasting much time, I directly jump to the recipe. उसके बाद मैं बताऊंगी इस काढ़े को लेना कैसे एंड इसके और भी क्या क्या फ़ायदे हैं। So, stay tuned and connected. So, our first ingredient is turmeric, means हल्दी। हल्दी हमारे किचन का बहुत ही इम्पॉर्टेंट हिस्सा है। मॉर्निंग में अगर गर्म पानी के साथ हल्दी ली जाए ना तो बॉडी को डिटॉक्सिफाई करता है, बॉडी में प्रेजेंट बैक्टीरिया एंड जर्म्स को किल करता है एंड इट ऑल्सो इम्प्रूव आवर डाइजेशन एंड हेल्प आवर बॉडी टू फाइट विथ मेनी डिजीजेज। एंड द सेकेंड इंग्रेडिएंट इज ब्लैक पेपर। आयुर्वेद में बताया गया है कि काली मिर्च लेने से बॉडी की इम्यूनिटी इंक्रीज होती है, जिससे हमारी बॉडी हेल्दी बनी रहती है एंड कोई भी वायरस एंड बैक्टीरिया हमें नुकसान नहीं पहुंचा पाते। इट हैज़ एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी जो कोल्ड एंड कफ में रिलीफ देती है एंड इसमें एक्टिव फाइटोन्यूट्रिएंट्स होते हैं जो फैट सेल को तोड़ने का काम करते हैं। सिनेमन पाउडर। दालचीनी वायु की जितनी भी बीमारियां होती है उसे ख़त्म करने में बहुत ही हेल्पफुल है, जैसे दमा और अस्थमा। ये कफ, खांसी, मोटापा इन सबको भी ठीक करता है। दालचीनी में एंटीऑक्सीडेंट्स, एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटी क्लॉटिंग जैसे कई गुण पाए जाते हैं। अदरक इज़ टू गुड फॉर अस्थमा पेशेंट। ये कफ एंड खांसी में बहुत रिलीफ देता है। ये हमारी इम्यूनिटी एंड डाइजेशन को भी स्ट्रॉन्ग बनाता है। यहाँ पे मैंने जिंजर पाउडर लिया है जो घर पे बनाया हुआ है। आप फ्रेश जिंजर भी ले सकते हो। तुलसी के पत्तों में कई तरह के विटामिन, न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं, जैसे कि विटामिन ए, बी, के, सी, कैल्शियम, आयरन, जिंक, ओमेगा 3, मैग्नीशियम एक्सेट्रा। तुलसी एक ऐसी चीज़ है जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है एंड मार्केट में मिलने वाली सारी मेडिसिन से ये बहुत ही सस्ती है। तुलसी खांसी एंड कफ को जड़ से ख़त्म कर देती है। ये बैक्टीरिया को बढ़ने से रोकती है, यानी हर तरह के इन्फेक्शन का ट्रीटमेंट में हेल्प करती है। तुलसी हमारे बॉडी में एक सुरक्षा कवच बना देती है, जिससे हम जल्दी बीमार नहीं पड़ते। नीम गिलोई। गिलोई हमारे लिए एक वरदान है। ये इम्यूनिटी को बहुत ही बूस्ट करती है, क्रॉनिक फीवर ठीक करती है, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स ठीक करती है, अस्थमा को ट्रीट करती है, डाइजेशन को भी इम्प्रूव करती है। करी लीव्स। करी लीव्स यहाँ पे कम्प्लीटली ऑप्शनल है, बट इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं एंड मेरे घर पे इसकी ट्री है तो मैं ये हमेशा ऐड करती हूँ। जो मीठा नीम है वो वेट लॉस में बहुत हेल्प करता है। इट एलिमिनेट्स बैक्टीरिया, इट इज़ टू गुड फॉर आई साइट एंड इट ऑल्सो रिड्यूस स्ट्रेस। मैं ये काढ़ा 2 लोगों के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैंने 3 कप्स ऑफ वाटर लिया है ताकि जब बॉईल हो तो 1 कप पानी बॉईल हो जाए एंड 2 कप बच जाए। पैन में 3 कप्स ऑफ वाटर ऐड करना है। उसके बाद जो भी इंग्रेडिएंट्स मैंने बताए हैं वो एक-एक करके इसमें ऐड करना है। लीव्स ऐड करने से पहले उसको अच्छे से वॉश कर लेना। रेसिपी यूज़फुल लगी हो तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें, बिकॉज़ दिस इज़ द डिमांड ऑफ टाइम कि अब सब काढ़े को अपने डेली रूटीन में शामिल करें।
एंड चैनल तो अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब कर ही लिया होगा, बिकॉज मैं ऐसे ही यूजफुल रेसिपीज आप लोगों के लिए लाती रहूँगी। मिक्स ऑल द ingredients well. Now allow it to boil for at least 5 to 10 minutes. मैंने इस कप में पहले से ही 4-5 ड्रॉप्स लेमन जूस ऐड कर रखा है। लेमन जूस काढ़े के बेनिफिट को इंक्रीज करने के साथ साथ इसके फ्लेवर को भी इन्हेंस करता है। इस काढ़े को मॉर्निंग में लेना है एम्प्टी स्टमक। उसके हाफ एन आवर बाद आप आराम से ब्रेकफास्ट ले सकते हो, या जो भी आपका नॉर्मल रूटीन है आप जो भी लेते हो वो ले सकते हो। अब टाइम है टिप की, जो मैं हमेशा देती हूँ एट द एंड ऑफ द वीडियो, उनको जिन्होंने मेरा वीडियो देखा होता है लास्ट तक। तो आज की टिप ये है कि जैसे मैंने बताया मॉर्निंग में उठ के एक एक चीज़ें मेज़र करके डालनी है, फिर बनाना है काढ़ा। तो आई नो इतना पॉसिबल नहीं होता है रोज़, क्योंकि कभी कभी लेट भी हो जाती है। मॉर्निंग में हमें बहुत सारे काम करने होते हैं। तो मैं क्या करती हूँ, सारी चीज़ों को मैंने मिक्स करके ड्राई करके ऐसे बॉक्स में फिल करके रखा हुआ है। बस इसको रात में सोक करती हूँ पानी में, एंड मॉर्निंग में बस मेरे को गैस ही ऑन करना रहता है। तो आप भी ऐसा कर सकते हो, एटलीस्ट ड्राई चीज़ों को मिक्स करके रख दो। एंड जो लीव्स हैं, नीम गिलोई, तुलसी एंड करी लीव्स जो भी मैंने ऐड किए, उनको आप मॉर्निंग में भी ऐड कर सकते हो। मैंने तो लीव्स को भी इवन ड्राई करके इसमें डाला हुआ है। एंड कभी कभी मेरे को टाइम मिलता है तो मैं अलग से भी लीव्स ला के, तुलसी लीव्स वगैरह बहुत अच्छे होते हैं तो वो डाल देती हूँ। लेकिन ड्राई करके रखा होने से मेरे लिए बहुत ईजी हो जाता है, और एक दिन भी फिर काढ़ा मिस नहीं होता है, हम रोज़ ले पाते हैं। सो फ्रेंड्स, इतने सारे बेनिफिट सुनने के बाद थोड़ा बहुत तो आपका मन बन ही गया होगा कि चलो हम भी कल से बनाएं काढ़ा एंड अपनी फैमिली को सर्व करें। तो चलिए बनाइए काढ़ा, एंड मेरे को ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में कि आपकी फैमिली को कैसा लगा एंड आपको कैसा लगा। और कोई भी डाउट हो रिलेटेड टू काढ़ा तो यू कैन आस्क मी एनी टाइम इन कमेंट बॉक्स। आई एम ऑलवेज रेडी टू हेल्प यू।